हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस चैनल यूट्यूब स्टडी में। पिछले वीडियो में हमने एचसीएफ एंड एलसीएम के कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट और एचसीएफ एंड एलसीएम को सॉल्व करने का कुछ सुपरफास्ट ट्रिक देखा था। अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखा है तो उसकी लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी, आप वहां से भी जाके देख सकते हैं। आज हम लोग देख लेते हैं एचसीएफ एंड एलसीएम पार्ट 2, जहां हम देखेंगे किसी भी को प्राइम नंबर्स का एचसीएफ एंड एलसीएम कैसे फाइंड करते हैं इजी वे में। तो चलिए शुरू करते हैं एचसीएफ एंड एलसीएम पार्ट 2। डायरेक्ट क्वेश्चन में आने या कोई ट्रिक बताने के पहले हम लोग को प्राइम नंबर के बेसिक्स के बारे में जान लेते हैं शॉर्ट में, क्योंकि अगर आपको को प्राइम नंबर ही नहीं पता होगा तो आप उसका एचसीएफ और एलसीएम कैसे फाइंड करेंगे, या आपको अगर कोई कंफ्यूजन होगा तो आप क्वेश्चन गलत करके आ जाएंगे। ठीक है, तो को प्राइम नंबर बना होता है प्राइम नंबर और कंपोजिट नंबर से। तो हम लोग पहले प्राइम नंबर देखते हैं, फिर देखेंगे कंपोजिट नंबर, देन हम लोग देखेंगे को प्राइम नंबर। ठीक है, प्राइम नंबर क्या होता है? प्राइम नंबर को हम लोग अभाज्य संख्या भी बोलते हैं। एक ऐसी संख्या जो एक और स्वयं उस संख्या से ही डिवाइड होती है, कोई अन्य संख्या उस संख्या को डिवाइड नहीं कर सकती। जैसे यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल दिए हुए हैं। ठीक है, किसी को भी आप देख सकते हैं 13 का फैक्टर क्या होगा? 1 होगा और स्वयं वो संख्या 13 होगा। कोई दूसरी संख्या देख लीजिए 17 भी क्या होगा? 17 का फैक्टर 1 और 17 होगा। आप इन प्राइम नंबर्स को किसी अन्य संख्या से डिवाइड ही नहीं कर सकते। एक से डिवाइड होगा, एक से तो सभी संख्याएं डिवाइड होती है, या तो खुद वो संख्या, ठीक है, जिस संख्या को हमको डिवाइड करना है खुद वो संख्या से ही वो संख्याएं डिवाइड होगी, उसको हम लोग बोलते हैं प्राइम नंबर। नेक्स्ट देखते हैं कंपोजिट नंबर। कंपोजिट नंबर को हम लोग बोलते हैं भाज्य संख्या। जस्ट अपोजिट है प्राइम नंबर का। जो संख्याएं प्राइम नंबर नहीं होती वो होती हैं क्या? कंपोजिट नंबर। यहाँ पे डेफिनेशन वही बोलता है जो एक और स्वयं उस संख्या के अलावा अन्य संख्याओं से भी विभाजित किया जा सकता है। तो हम लोग उसको क्या बोलेंगे? कंपोजिट नंबर बोलेंगे। जैसे यहाँ पे एग्जाम्पल दिए हुए हैं 4 का फैक्टर क्या होता है? 1 होता है, 2 होता है, 4 होता है। यहाँ पे 2 1 और 4 के अलावा 2 से भी डिवाइड हो रहा है 4, इसलिए ये कंपोजिट नंबर है। कोई दूसरा देख लीजिए आप 10 देख लीजिए। 10 का फैक्टर क्या होगा? 1 2 5 और 10 2 और 5 से भी डिवाइड हो रहा है, यानी ये कंपोजिट नंबर है, प्राइम नंबर नहीं है। अब देख लेते हैं हम लोग को प्राइम नंबर क्या होता है। नाउ हियर वी विल सी व्हाट इज को प्राइम नंबर। सहअभाज्य संख्याएं क्या होती हैं? सहअभाज्य संख्याएं ऐसी संख्याएं होती हैं जिनका उभयनिष्ठ अपवर्तक या बोल सकते हैं कॉमन फैक्टर 1 हो। ऐसी संख्याएं जिनका कॉमन फैक्टर, अगर कॉमन फैक्टर की बात करें तो उन संख्याओं कॉमन फैक्टर क्या आती है? 1 आती है। अगर कॉमन फैक्टर 1 आता है तो हम लोग क्लियरली यहाँ पे एचसीएफ फाइंड कर सकते हैं। एचसीएफ भी क्या आएगा? हमारा 1 आएगा। अब 1 क्यों आएगा? 1 इसलिए आएगा क्योंकि कॉमन फैक्टर में अगर 3 या 4 संख्याएं होती तो हम लोग उनमें सबसे बड़ी संख्या को एचसीएफ के रूप में लेते हैं, लेकिन यहाँ पे कॉमन फैक्टर में एक ही संख्या आ रही है तो हमारा एचसीएफ भी वही संख्या हो जाएगा, यानी कि 1 हो जाएगा। तो हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि किसी भी को प्राइम नंबर्स का एचसीएफ 1 आता है। अब हम लोग देखते हैं एलसीएम के बारे में। को प्राइम नंबर के एलसीएम को फाइंड करने के लिए हम लोग यहाँ पे एचसीएफ एलसीएम के प्रॉपर्टी का यूज करेंगे, जो बोलती है किन्हीं भी दो संख्याओं का मल्टीप्लिकेशन उन संख्याओं के एचसीएफ और एलसीएम के मल्टीप्लिकेशन के बराबर आता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है एचसीएफ एलसीएम का। इसको यूज करके हम लोग बाद में कई क्वेश्चन भी सॉल्व करेंगे। अभी के लिए देखते हैं, मान लो कोई दो संख्या है ए और बी, तो ए और बी का मल्टीप्लिकेशन उनके एचसीएफ और एलसीएम के बराबर आता है। तो यहाँ पे एचसीएफ क्या है? यहाँ पे एचसीएफ है 1 और एलसीएम हमको फाइंड करना है। तो यहाँ पे क्लियरली हम लोग देख सकते हैं कि एलसीएम उनके मल्टीप्लिकेशन के बराबर आ रहा है। तो यहाँ पे हम लोग क्या बोल सकते हैं? किसी भी प्राइम नंबर्स का एलसीएम उनके मल्टीप्लिकेशन के बराबर आता है। ठीक है, यहाँ पे एग्जांपल्स में भी हम लोग देख सकते हैं। को प्राइम नंबर का एग्जांपल दिया हुआ है। यहाँ पे 5 और 6, इन दोनों के बीच में आपको कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं मिलेगा सिवाय 1 के। इन दोनों को भी देख सकते हैं, 2 से 4 डिवाइड होता है और 3 से 9 डिवाइड होता है, लेकिन कॉमन फैक्टर नहीं है। 8 और 15
8, 15 के में भी कोई कॉमन फैक्टर नहीं है, यहाँ पे कोई कॉमन फैक्टर ही नहीं है। इस तरह से आप कई भी पेयर निकाल सकते हैं कोप्राइम नंबर के। अब हम लोग यहाँ पे देखते हैं कोप्राइम नंबर। कोप्राइम नंबर दो संख्याएं क्या क्या हो सकती हैं। पहली संख्या भी प्राइम हो सकती है, दूसरी भी संख्या प्राइम हो सकती है, या पहली प्राइम हो सकती है, दूसरी कंपोजिट संख्या हो सकती है। यह हम लोग देखते हैं कंपोजिट भी कोप्राइम नंबर हो सकते हैं। यहाँ पे प्राइम के लिए एग्जांपल देख लेते हैं। पहली संख्या भी यहाँ प्राइम है, दूसरी संख्या भी प्राइम नंबर है। दूसरे केस में देखते हैं हम लोग, पहली संख्या प्राइम है, दूसरी संख्या कंपोजिट है। कंपोजिट इसलिए है क्योंकि 2 से डिवाइड होती है, लेकिन इन दोनों का अब अगर हम लोग एचसीएफ निकालेंगे तो यहाँ पे एचसीएफ आ जाएगा 1 आ जाएगा, क्योंकि दोनों के बीच में कोई कॉमन फैक्टर ही नहीं है जो दोनों को डिवाइड कर सके। यहाँ पे हम लोग तीसरे केस में देखते हैं, ये भी कंपोजिट संख्या है, ये भी कंपोजिट संख्या है, लेकिन दोनों के बीच का एचसीएफ क्या आएगा 1 आएगा। यहाँ भी एचसीएफ 1 आएगा। तो हम लोग ये नहीं बोल सकते कि नाम इसका कोप्राइम नंबर है तो सिर्फ प्राइम का ही सेट बनेगा। प्राइम संख्याएं भी हो सकती हैं कोप्राइम के लिए, प्राइम कंपोजिट भी हो सकता है, और कंपोजिट का भी कोप्राइम नंबर बन सकता है। अब यहाँ पे हमने जो पिछले स्लाइड में देखा था सेम फिर से देखते हैं। कोप्राइम नंबर का एचसीएफ क्या आता है, सीधा हम लोग पता चलता है कोप्राइम नंबर है तो एचसीएफ सीधा हम लोग लिख देंगे 1। एलसीएम लिख देंगे हम लोग दोनों संख्याओं का मल्टीप्लीकेशन। चलिए हम लोग अब कोप्राइम नंबर्स के कुछ एग्जांपल लेके देख लेते हैं, जिससे हमारा कॉन्सेप्ट क्लियर होगा कि कोप्राइम नंबर का एचसीएफ और एलसीएम कैसे फाइंड करते हैं। तो यहाँ पे पहला एग्जांपल है 5 and 29। 5 and 29 का हमको एचसीएफ भी निकालना है और एलसीएम भी निकालना है। तो 5 and 29 को सबसे पहले हम लोग चेक करेंगे कि कोप्राइम नंबर है या नहीं। तो यहाँ पे हम लोग क्लियरली देख पा रहे हैं कि इन दोनों संख्याओं का कॉमन फैक्टर 1 के अलावा कोई भी नहीं है, क्योंकि दोनों संख्याएं प्राइम नंबर्स हैं और प्राइम नंबर्स हम लोग जानते हैं क्या होता है। तो एचसीएफ क्या होगा दोनों का 1। एलसीएम क्या होगा 5 into 29। 5 into 29 होगा 145। अगर आपको किसी संख्या का 5 से मल्टीप्लीकेशन करते नहीं पता है तो यहाँ पे हम लोग शॉर्ट में देख लेते हैं। जो भी संख्या है उसको हाफ कर लेंगे और दूसरे स्टेप में उसको 10 से मल्टीप्लाई कर देंगे। ठीक है, तो ये हो गया हमारा 29 into 5। दूसरा एग्जांपल देखते हैं 11 and 16। इसको चेक करते हैं कोप्राइम नंबर है कि नहीं है। तो यहाँ पे हम लोग फिर से देख पाते हैं कि इन दोनों का कोई कॉमन फैक्टर है ही नहीं। ठीक है, 1 के अलावा। तो एचसीएफ हो जाएगा 1, एलसीएम हो जाएगा 11 into 16, ये हो जाएगा 176। यहाँ पर फिर से 11 का मल्टीप्लीकेशन का ट्रिक हम लोग शॉर्ट में देख लेते हैं। जो भी संख्या है उसको अगर 11 से मल्टीप्लाई करना है तो उस संख्या को अलग अलग करके फिर उन संख्याओं के डिजिट का टोटल करके हम लोग बीच में लिख लेते हैं। ठीक है, 1 + 6 7, तो 176 आ गया 16 into 11। अब हम लोग तीसरा क्वेश्चन देखते हैं 25 and 36। पहले चेक करते हैं कोप्राइम नंबर के लिए। तो यहाँ पे हम लोग पाते हैं कि दोनों का कोई कॉमन है ही नहीं 1 के अलावा। तो एचसीएफ हो गया 1, एलसीएम हो जाएगा 25 into 36 और ये हो जाएगा 900। फिर से यहाँ पे 25 को किसी भी संख्या के साथ शॉर्ट ट्रिक देख लेते हैं। तो जो भी संख्या है उसको 4 से पहले डिवाइड करो तो ये जाएगा 9, 100 से मल्टीप्लाई करने से 900। तो ये आ गया हमारा तीसरा। आई होप आप लोगों को अब क्लियर हो गया होगा कि कोप्राइम नंबर का एचसीएफ और एलसीएम कैसे फाइंड करते हैं। पहले आपको चेक करना है संख्या को कि ये नंबर्स कोप्राइम नंबर हैं कि नहीं है। अगर हैं तो सिंपल एचसीएफ के लिए आपको 1 कर देना है आंख बंद करके, और एलसीएम के लिए आपको उन नंबर्स का मल्टीप्लाई कर देना है। बस यही है कोप्राइम नंबर का एचसीएफ और एलसीएम का ट्रिक। आई होप आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो प्लीज सब्सक्राइब दिस चैनल। धन्यवाद।